किसान के पास एक बोलने वाला तोता और एक स्मार्ट लेकिन शरारती कुत्ता होता है। तोता सुबह सुबह जय जवान जय किसान बोलता है और किसान को उठाता है। कुत्ता हर सुबह बगल की दुकान से समोसे चुरा कर लाता है। किसान को लगता है कुत्ता वफादार है, तो उसे मलाई खिलाता है। तोता दिन भर ऑनलाइन क्लास लेता है और बच्चों को इंग्लिश सिखाता है। एक दिन किसान बाहर गया होता है तो कुत्ता पार्टी करता है और टीवी तोड़ देता है। तोता किसान के लौटने से पहले सब ठीक कर देता है। किसान को जब सच्चाई पता चलती है तो बहुत दुखी होता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।